सब्सक्राइब कीजिए आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन को और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाएं, जिससे कि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल मेडिसिन मंथन में, जहां पर पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों पेश कर रहा हूं लियोसेल्वेटोमोल सल्फेट, अम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड एंड गुआइनफेंसिन ड्रॉप्स। चलिए इस ड्रॉप के रेट के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस ड्रॉप का रेट है 43 रुपये 75 पैसा। चलिए इस ड्रॉप के कंपोजिशन के बारे में देख लें। तो दोस्तों इस ड्रॉप में आपको लियोसेल्वेटोमोल 0.25 mg, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 7.5 mg तथा गुआइनफेंसिन 12.5 mg का कंपोजिशन मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस ड्रॉप के ब्रांड नेम के बारे में। इस ड्रॉप का ब्रांड नेम है एम्ब्रोडिल एलेक्स ड्रॉप्स। यह ड्रॉप खांसी के लिए बहुत ही अच्छा ड्रॉप माना जाता है। यह ड्रॉप आपको किसी भी मेडिकल शॉप या केमिस्ट की दुकान पर आसानी से उपलब्ध मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस ड्रॉप के यूज के बारे में। इस ड्रॉप का प्रयोग हम अपने बच्चों में खांसी आ रहा हो उसको ठीक करने के लिए प्रयोग में लाते हैं। छाती में कफ हो गया हो और घरघराहट की आवाज़ आता हो उसको ठीक करने के लिए इस ड्रॉप का प्रयोग किया जाता है। बच्चे को निमोनिया हो गया हो उसमें इस ड्रॉप का प्रयोग किया जाता है। सांस लेने में दिक्कत हो उसको ठीक करने के लिए इस ड्रॉप का प्रयोग हम अपने बच्चों में करते हैं। बहुत ही ज़्यादा खांसी और सांस लेने में तकलीफ होता हो उसमें इस ड्रॉप का प्रयोग बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस ड्रॉप के डोज के बारे में। इस ड्रॉप का प्रयोग हम अपने बच्चों में उसके वजन के हिसाब से करते हैं। इस ड्रॉप को हम अपने बच्चों में जो 3 से लेकर 5 kg के आसपास हो उसे यह ड्रॉप 5-5 बूंद दिन में 2 से 3 बार दें। बच्चे को बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं इस ड्रॉप्स के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। यदि आपने अपने बच्चे को यह ड्रॉप दिए हैं तो उसमें निम्न साइड इफ़ेक्ट दिखाई दे सकते हैं। शरीर पर लाल चकत्ते निकल सकते हैं, घबराहट हो सकती है, हाथ पैर में कंपन हो सकता है, खुजली हो सकती है, दस्त लग सकता है इत्यादि की समस्याएं यदि आपको आपके बच्चे में दिखे तो इस ड्रॉप का प्रयोग करना अपने बच्चों में बंद करें और अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह लें। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि इस ड्रॉप का प्रयोग हम किन किन बच्चों में नहीं कर सकते। यदि आपके बच्चे में गुर्दे की बीमारी हो, शुगर हो, लीवर में इन्फेक्शन हो, दवा का रिएक्शन होता है हो, हृदय रोग की कोई बीमारी हो तो इस ड्रॉप का प्रयोग अपने बच्चों में ना करें। दोस्तों यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।